हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं बीएनपी देवास यानी बैंक नोट प्रेस देवास में जो आने वाले समय में एग्जाम होने वाला है फॉर द पोस्ट ऑफ जूनियर असिस्टेंट और काफ़ी सारे अलग अलग पोस्ट के लिए यहाँ पे रिक्रूटमेंट चल रही है। ठीक है, उसमें सेफ्टी ऑफिसर, वेलफेयर ऑफिसर से लेके काफ़ी सारे नंबर ऑफ पोस्ट है, बट हम लोग बात करने वाले हैं यहाँ पे टाइपिंग टेस्ट के बारे में। ठीक है, अगर आपने इस रिक्रूटमेंट के लिए अप्लाई किए हो जूनियर ऑफिस असिस्टेंट के लिए तो हमने इसके ऊपर पेपर सेट बनाया हुआ है। ठीक है, ये मॉडल प्रैक्टिस सेट है SPMCIL का। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे ये हिंदी में पेपर सेट अवेलेबल है और यहाँ पे आपको मिल जाएगा ये इंग्लिश में जो है पेपर सेट अवेलेबल है। यहाँ पे आपको डिटेल में सिलेबस मिल जाएगा। अगर आपके कमेंट्स हुए तो इसके ऊपर मैं अलग से एक वीडियो बना दूंगा। ठीक है, तो यहाँ पे आपको आंसर के साथ में ये पेपर सेट मिल जाता है SPMCIL का। ये इंग्लिश में आपको मिल जाएगा और यहाँ पे आपको मिल जाएगा हिंदी में। ठीक है, इसके भी आंसर आपको नीचे में मिल जाएंगे। ठीक है, इसके अलावा आपको नोट्स भी मिल जाएंगे कंप्यूटर, रीजनिंग, मैथमेटिक्स के। अगर आपको ये ई बुक अगर परचेस करना है तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी। इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं टाइपिंग टेस्ट के बारे में, क्योंकि यहाँ पे ऑनलाइन रिटन टेस्ट के पहले आपका टाइपिंग टेस्ट लिया जाता है, तो उसके बारे में हम लोग बात करने वाले हैं ऑफिशियल। ठीक है, हम लोग आए हैं bnpdevas.spmcil.com पे। यहाँ पे आप लोग जब आओगे तो यहीं पे आपको सब कुछ दिखने वाला है। ठीक है, तो यहाँ पे आप यहाँ पे क्लिक करोगे करियर्स पे, तो करियर्स पे क्लिक करने के बाद में यहीं पे आपको आने वाले समय में एक नोटिस देखने को मिलेगा कुछ इस तरीके से। ठीक है, इस तरीके से आपको ये भी SPMCIL का ही है, बट ये नासिक का है, जहाँ पे पिछले ही कुछ महीनों पहले यहाँ पे रिक्रूटमेंट हो चुका है। तो यहाँ पे गाइडलाइंस फॉर अपीयरिंग इन स्किल टेस्ट का PDF आपको मिल जाएगा। ठीक है, इसका लिंक जो है मैं इसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ, वहाँ पे क्लिक करके डायरेक्टली आप यहाँ पे पहुँच जाओगे और यहाँ से आप जो इसको डाउनलोड कर लीजिए। फिलहाल मैंने इसको डाउनलोड कर लिया है और हम लोग बात करेंगे इस PDF के बारे में। तो यहाँ पे आपका जो स्किल टेस्ट होने वाला है, जो टाइपिंग टेस्ट होने वाला है, उसके बारे में कुछ डिटेल्स दी गई है। तो यहाँ पे स्टेप्स ऑफ टाइपिंग टेस्ट, तो यहाँ पे फॉन्ट से रिलेटेड सबसे पहले इन लोग ने क्लियर कर दिया है कि यहाँ पे जो फॉन्ट होने वाला है इंग्लिश का वो स्टैंडर्ड होगा। ठीक है, और हिंदी की अगर फॉन्ट की अगर बात करेंगे, क्योंकि काफी सारे कमेंट आ रहे थे हिंदी फॉन्ट से रिलेटेड, तो ऑफिशियल में आपको बता देना चाहता हूँ कि कृतिदेव 010 एंड मंगल फॉन्ट यहाँ पे आपका रहने वाला है। यानी आपको दो ऑप्शन यहाँ पे मिल जाएंगे, एक तो मिल जाएगा आपको कृतिदेव एंड दूसरा आपको मिल जाएगा मंगल फॉन्ट। ठीक है, तो यहाँ पे जो आपका टाइपिंग टेस्ट होने वाला है वो पूरी तरीके से ऑनलाइन होगा, डेस्कटॉप पे होगा आपका कंप्यूटर पे, और यहाँ पे इस तरीके से आपका विंडो आएगा और यहाँ पे आपका नेम और यहाँ पे आपका रोल नंबर डिस्प्ले होगा। बैच ID आपको तब मिलेगा जब आप एग्जामिनेशन सेंटर पे जाओगे और एग्जाम स्टार्ट होने के कुछ देर पहले आपको आपका बैच ID दिया जाएगा। ठीक है, नीचे इसके बारे में लिखा गया है बैच ID टू बी इन्फॉर्म्ड इन द एग्जामिनेशन हॉल ओनली एंड देन क्लिक इंटर बटन। तो बैच ID जो है आपको एग्जामिनेशन हॉल में पता चलेगा, उसके बाद में आपको लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद में कुछ इस तरीके से इंस्ट्रक्शन का पेज आएगा, इस इंस्ट्रक्शंस को आपको पढ़ लेना है, इसको नेक्स्ट कर देना है। इसके बाद में जैसे आप नीचे आओगे नेक्स्ट करोगे तो उसके बाद में द सेटिंग विंडो ओपन, यानी उसके बाद में एक सेटिंग विंडो ओपन होगा जिसमें आपको अपनी लैंग्वेज को सिलेक्ट करना है कि आप इंग्लिश में टाइपिंग देना चाहते हो या हिंदी में टाइपिंग देना चाहते हो। इसके बाद में अगर आप नेक्स्ट करोगे, इसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करोगे तो कुछ इस तरीके से आपका जो है टाइपिंग स्टार्ट हो जाएगा, जिसमें आपको यहाँ पे आपका नाम दिखेगा और यहाँ पे आपका रोल नंबर डिस्प्ले होगा स्क्रीन पे, और यहाँ पे आपको जो है पैसेज एक ऊपर वाली विंडो में पैसेज दिखेगा और नीचे वाली विंडो में आपको जो है टाइप करना होगा। जिस तरीके से आप टाइपिंग मास्टर में करते हो टाइपिंग, उसी तरीके से आपका ये एग्जाम होने वाला है और यहाँ पे आपका जो टाइम है वो उल्टा चलते हुए आपको दिखाई देगा। ठीक है, इसके बाद में जैसा जैसा आपका टाइम लेफ्ट होगा यहाँ दिखाते रहेगा। अगर आप कुछ एरर करते हो तो इस तरीके से अंडरलाइन हो जाएगा, वो वर्ड जो है अंडरलाइन हो जाएगा, और जिस वर्ड को आपको टाइप करना है वो थोड़ा सा आपको बोल्ड दिखेगा, यानी थोड़ा सा हाईलाइट होगा, वो बाकी वर्ड से थोड़ा हाईलाइट होगा, यानी जो वर्ड हाईलाइट हो रहा है उसी वर्ड को आपको जो है टाइप करना है। ठीक है, आपको ध्यान देना है। इसके बाद में जैसा आपका एग्जामिनेशन ओवर हो जाता है, यानी आपका 10 मिनट और हो जाएगा, तो आपका जो है सारी चीज़ें यहाँ पे इस तरीके से मेंशन की जाएंगी। आपका नाम और रोल नंबर और आपने किस लैंग्वेज में टाइपिंग टेस्ट अपडेट किए हो, आपका बैच नंबर दिखाया जाएगा, आपके टेस्ट टेकन टाइम कितने टाइम आपको दिया गया, वो सब चीज़ें यहाँ पे मेंशन हो जाएगी। और इस तरीके से हम लोग नीचे आते हैं और यहाँ पे मतलब आपका रिजल्ट यहाँ पे दिख जाएगा। ठीक है, द डिटेल मेंशन इज नॉट एग्जॉस्टिव एंड ओनली फॉर इंडिकेटिव पर्पस, यानी ये जो PDF इन लोग ने दिए है ये आपको इंडिकेट करने के लिए कि इस तरीके से आपका टाइपिंग टेस्ट होने वाला है, बट एग्जैक्टली इसी तरीके से आपका टाइपिंग टेस्ट होगा
और जितने भी कैंडिडेट्स जो है कमेंट कर रहे थे टाइपिंग टेस्ट में जो फॉन्ट है हिंदी फॉन्ट, तो यहाँ पे इन सब कैंडिडेट्स को नोट डाउन करना है कि ये 2 फॉन्ट जो है आपको मिलने वाले कुर्तीदेव एंड मंगल फॉन्ट। तो यही था गाइस एक छोटा सा वीडियो बीपीएन देवास यानी बैंक नोट प्रेस देवास से रिलेटेड। आने वाले समय में जैसे इसके ऊपर अगर कुछ नोटिफिकेशन आता है ऑफिशियल वेबसाइट पे तो हम जो है आपको इन्फॉर्म कर देंगे। इसके अलावा आपको डिस्क्रिप्शन में दोनों ई बुक का पीडीएफ का लिंक मिल जाएगा। आपको ये ई बुक जो है परचेस कर सकते हो। इसकी प्राइस ओनली 30 रुपीज है। ठीक है, काफी सारे नोट्स आपको मिल जाएंगे, काफी सारे नंबर ऑफ पेजेस आपको यहाँ पे मिल जाएंगे और आपके आने वाली एग्जाम को देखते हुए ये पीडीएफ जो है तैयार की गई है। ठीक है, तो अगर आपको ई बुक परचेस करना होगा तो आप डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है। हिंदी और इंग्लिश दोनों ये अवेलेबल है। इसके अलावा अगर आपको कुछ और नोट्स चाहिए होंगे तो वो भी आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो। साथ ही आप हमारे फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें, जिसके लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे और यहाँ पे भी आप जो है हमसे बात कर सकते हो। अगर आपको कोई दिक्कत आ रही है ई बुक परचेस करने में या कोई भी आपको दिक्कत होंगी तो आप जो है फेसबुक पेज पर हमें मैसेज कर सकते हो और यहाँ पे आपके क्वेश्चन का 100% आंसर दिया जाएगा। Thank you very much guys for watching the video. Please like, share, comment and subscribe the channel for more related videos. Thank you very much.